طلع. ایمان کا عمل اے میرے
صداقت ہے جو نہ فریب دے سکتا ہے اور نہ فریب کھا سکتا ہے. اسی ایمان میں میں جینا اور مرنا چاہتا ہوں. آمین. امید کا عمل اے میرے خدا، میں نہایت استقلال سے امید رکھتا ہوں کہ اپنے گناہوں کی معافی اور ایمانداری سے اس زندگی میں تیری خدمت کرنے کے لیے فضل اور دوسری میدان کی خوشی خدا یسوع مسیح کے وسیلے پاؤں، کیونکہ وہاں پر بے حد مہربان اور قادر مطلق اور وعدوں کا سچا ہے. اسی امید میں میں جینا اور مرنا چاہتا ہوں. آمین. پیار کا عمل اے میرے خدا، میں تجھے اپنے سارے دل و جان سے اور سب چیزوں سے زیادہ پیار کرتا ہوں، کیونکہ تو بے حد مہربان اور قابل ہے، اور تیرے پیار کی خاطر میں اپنے پڑوسی کو اپنی مانت پیار کرتا ہوں. اسی پیار میں میں جینا اور مرنا چاہتا ہوں. آمین. توبہ کا عمل اے میرے خدا، میں اپنے سارے دل سے پشیمان ہوں کہ میں نے تیری بے حد نیکی اور بزرگی کے خلاف گناہ کیا ہے. میں اپنے سب گناہوں سے نفرت کرتا ہوں، کیونکہ وہ تجھ کو ناخوش کرتے ہیں. اے میرے خدا، تو جو سب پیار کے لائق ہے، اور میں مضبوطی سے ارادہ کرتا ہوں کہ تیرے پاک فضل کی مدد سے پھر ہر چیز تجھے ناراض نہ کروں گا، بلکہ گناہوں کی راہ سے کنارہ کروں گا. آمین. دعا ہے مبارک مریم. اے مبارک مریم میری ماں بن، اے میرے لیے نگہبان فرشتے، سب راہوں میں میری حفاظت کر. اے خدا کے سب فرشتوں اور مقدسوں، ہمارے واسطے دعا مانگو کہ ہمارا خدا ہمیں برکت دے اور سب بدیوں سے بچائے اور ہمیشہ کی زندگی میں ہم بلائے اور تمام محروم ایمانداروں کی روحیں خدا ان کی رحمت سے آرام دے رہی ہیں. آمین. فرشتے کا پیغام کے لیے سبھی کھڑے ہوئے. خدا ان کے فرشتے نے مقدسہ مریم کو پیغام دیا، سلام مریم، فضل خدا تیرے ساتھ ہے، تو عورتوں میں مبارک ہے تیرے بیٹ کا پھل یسوع. مقدسہ مریم نے کہا، دیکھ میں خدا ان کی بندی ہوں. سلام مریم، فضل خدا تیرے ساتھ ہے، تو عورتوں میں مبارک ہے تیرے بیٹ کا پھل یسوع. اور کلام مقدس ہوا، سلام مریم، فضل خدا تیرے ساتھ ہے، تو عورتوں میں مبارک ہے تیرے بیٹ کا پھل یسوع. اے خدا کی پاک والدہ، ہمارے واسطے دعا کرے. ہم دعا مانگیں. اے خداوند، ہم تیرے پاس یہ دعا کرتے ہیں کہ تو ہمارے دلوں میں اپنا فضل ڈال دے، تاکہ جیسا ہم نے فرشتے کا پیغام سننے سے مسیح تیرے بیٹے کا تجسم پہچانا، ویسے ہی ہم اس کی مصیبتوں اور صلیب سے جی اٹھنے کی عظمت میں پہنچائے جائیں، اسی مسیح ہمارے خداوند کے وسیلہ سے. جناب باپ اور بیٹے روح القدس کا ہو. تمام مرحوم ایمانداروں کی روحیں خداوند کی رحمت سے آرام میں رہیں. Thank you.
अतिथि दृष्टि सदर रहा मुकदस बैनर्जी खुदा की खिदमत की दरसगाह में शानदार तदरीस देता रहा। बख्श जो तेरी मोहब्बत पर किसी और चीज़ को तरजीह ना दी, बड़े तेरे खुले दिल के साथ तेरे हुक्मों का रास्ता तैयार करते रहे। मुझे मारे खुदाओं के वसीले से जो तेरे साथ मुकदस वदान हुई खुदा है और हमेशा से हमेशा तक जिंदा रहता और सल्तनत करता है। अपने आप को पाक करो, अपने कामों की शरारत में आंखों के सामने से दूर करो। रामी मुकदस में से हमारे लिए आज की पहली किताब शाय नबी का सलीफा पहला बाब 11 से 17 आयत। सदूर के हाकमों, खुदावन का कलाम सुनो, तुम्हारे जबीहों की कसरत से मुझे क्या फायदा है। खुदावन फरमाता है, मैं मेहनतों की सौतनी कुर्बानियों से और खरबा बछड़ों की चर्बी से सेर हूँ। बैलों और बरों और बकरों का सूख खून मुझे खुश नहीं करता जब तुम मेरे सामने हाजिर होने के लिए आते हो। तो तुम मेरे से कौन ये चाहता है कि तुम मेरी बार गाँव को पामाल करो। बादल नजरें फिर मेरे आगे ना लाओ, बहू मेरे नजदीक मुमकिन है। नए चांद और सबक की महफिल में शरारत और महफिल का एक हो जाना बर्दाश्त ना करूँगा। तुम्हारे नए चांदों और तुम्हारी ईदों से मेरी जान को करारत है। वो मुझ पर गिरा हुई और उनके सहने से मैं थक गया। जब तुम अपने हाथ फैलाओगे तो मैं तुमसे अपनी आंखें फेर लूँगा और जब तुम बहुत दुआएं करोगे तो मैं तुम्हारी ना सुनूंगा, क्योंकि तुम्हारे हाथ तो खून अलता हूँ। बस नहाओ और पाक हो और अपने कामों की शरारत मेरे आंखों के सामने से दूर कर दो और बदी करने से बाज आ जाओ। नेकोकारी सीखो, अदल के पुकारी हो, मजदूरों की फरियाद रसी करो, यतीमों का इंसाफ करो और बेवा के हामी हो। पाक नाम के पढ़े दूसरे जाने पर खुदा का शुक्र हो। Oh,
उससे 10वें बाद में से और उसके 34वें आयत से लेकर 4वां की पहली आयत तक। एक दिन यीशु ने अपने 12 रसूलों को यह हदायत की, ये मत समझो कि मैं जमीन पर सुलह कराने आया हूँ, सुलह कराने नहीं बल्कि तलवार चलाने आया हूँ। क्योंकि मैं इसलिए आया हूँ कि आदमी को उसके बाप से और बेटी को उसकी माँ से और बहू को उसकी सास से जुदा करूँ, और आदमी के दुश्मन दूसरे घर वाले होंगे। क्योंकि बाप या माँ को मुझसे ज़्यादा प्यार करता है वो मेरे लायक नहीं, और जो बेटे या बेटी को मुझसे ज़्यादा प्यार करता है वो मेरे लायक नहीं, और जो भी अपनी सिर्फ ना हो पाए और मेरे पीछे ना हो ले वो मेरे लायक नहीं, जो भी अपनी जान बचाता है उसे खोएगा, लेकिन जो मेरी बात है अपनी जान खोता है उसे बचाएगा। जो तुम्हें कबूल करता है वो मुझे कबूल करता है, और जो मुझे कबूल करता है वो उसे कबूल करता है जैसे मुझे भेजा है। जो कोई नबी के नाम से नबी को कबूल करता है वो नबी का अजर पाएगा, जो राष्ट्रवाद के नाम राष्ट्रवाद को कबूल करता है वो राष्ट्रवाद का अजर पाएगा, और जो शहीद के नाम से इन छोटों में से किसी को सिर्फ एक प्याला ठंडा पानी मिलाए, मैं तुमसे सच कहता हूँ वो अपना अजर पढ़कर जितना होगा। जब यीशु अपने 12 शहीदों को हदायत कर चुका तो वहाँ से रवाना हुआ ताकि उनके शहरों में तालीम दे और प्रार्थना करे। जिले मुकदस के वसीले से हमारे गुनाह माफ किए जाए। इसी को दाम मेरे अजीज भाइयों बहनों और प्यारे बच्चों, एक बार फिर हम खुदाम खुदा के शुक्रगुजार हैं कि वो मुकदसों के जरिए से हमेशा हमारी हिफाजत करता है, मुकदसों की जिंदगी हमारे खानदानों और हमारे लिए एक नमूना है। जैसे आज मुकदस बेनेडिक्ट के मुताबिक हमने सुना है, मुकदस बेनेडिक्ट जो है वो सारी जिंदगी मोनास्ट्री में रहा, दुनिया से तो उसे तरह कर दिया, दुनिया से अलहदगी इख्तियार कर दिया। जैसे हमारे पाकिस्तान में भी मोनास्ट्री ऑफ एंजल है जिसमें जिसे हम पंत सिस्टो के नाम से भी जानते हैं, यानी वो सिर्फ एक राजा है। जैसे ही हमारा फसल ज्यादा से ज्यादा के अंदर है, ज्यादा से बाहर नहीं था। उनकी जिंदगी चर्च के कंपाउंड में ही बात होती है। बेनेडिक्ट जो है वो राहब के लिए जो आने वाले दौर में रिलीजियस लाइफ को चुनाव करते हैं उनके लिए स्वरूप जवाबत लिखता है, बल्कि यूरोप और इंटर के सारे इलाकों में जो है मुकदस बेनेडिक्ट उसकी खिदमत जो है वो सारी जगहों में पहुँचती है। और आज कलाम मुकदस में गुलाम यीशु मसीह भी हमें हदायत करना चाहता है, अगर कोई मेरे पीछे आना चाहता है, अगर कोई मेरे साथ चलना चाहता है, अगर मुझे अपनाना चाहता है, अगर मेरी जिंदगी को कबूल करना चाहता है, तो पहला काम वो अपनी शरीर उठाए, अपनी शरीर उठाकर मेरे पीछे चले, और जो शरीर उठाकर मेरे पीछे नहीं चलता वो मेरे लायक नहीं। शरीर का पैगाम हम ईमानदारों के लिए जो है वो खुशी का पैगाम है, निजात का पैगाम है, जिंदगी का पैगाम है। मेरे से जो आज कलाम मुकद्दस हमें एक दूसरे को कबूल करने की दावत देता है, जैसे हम शरीर को कबूल करते हैं आए इंसानों में, इंसान जैसा भी हो इसमें इम्तियाज नहीं है, न कबीलों का ताल्लुक है, न जात पात का ताल्लुक है, न कौमों का ताल्लुक है, बल्कि ये सुझाता है कि आए हम हर इंसान को कबूल करें। और फिर कहता है जो मेरे भेजे हुए को कबूल करता है वो मुझे कबूल करता है। तो
आज हम भी अपनी जिंदगी में खुदा यीशु मसीह की सलीब की अहमियत, सलीब के करतार, सलीब की अजमत को अपनी जिंदगी में कायम कायम रखे और मुकद्दस बैनर के तरह अपनी जिंदगी हकीकी तौर पर खुदा के हाथ में पेश करें, मुझे खुदा के वसीले से ऐसे हम अपने तमाम अर्जे में प्रयादे तमाम दरखास्तें जो आज खुदा यीशु के पास लाए खुदा बाप के जरिए पेश करें। दुआ करते हैं अपने रूहानी चपाई अपयासों के लिए कि मेरे बात जिंदा खुदा हमेशा उनकी मदद मांग करे ताकि वो तमाम कौमों उम्मतों और बुमारियों के दरमियान में हम सुलह सलामते मोहब्बत का निशान बने रहें। ऐसे जरूर दुआ करें। ऐ खुदा हमारी दुआ सुन। दुआ भी करते हैं आज आने वाली ज़ियारत मुक़द्दस मस्जिद के लिए, तमाम ज़ालिमों के लिए, शफ़ीक और मेहरबान माँ तमाम ज़ालिमों की हिफाजत करें और आने वाले प्रोग्राम को अपने नाही जलाली फसल से आए तक निर पहुँचाए। ऐसे जरूर दुआ करें। दुआ भी करते हैं तमाम बेटे और बेटियों के लिए जो इन दिनों में एफए के इम्तहान दे रहे हैं कि मेहरबान जिंदा खुदा उन्हें हुकूमत से मामूल करें ताकि वो अपने इम्तहान में कामयाबी कामरानी हासिल करके हमेशा खुदा के नाम को जलाल दें। ऐसे जरूर दुआ करें। दुआ करते हैं मेहमान उनके खानदान के लिए और उनके सारे काबिशों के लिए की गुवाही के लिए कि मेहरबान जिंदा खुदा अपने बंदे की हमेशा मदद माफ न करें। ऐसे जरूर दुआ करें। ऐ खुदा हमारी दुआ सुन। हम दुआ करें अपने गांव मरीब आबाद के लिए करहीम खुदा हमारे गांव को दिन दुगनी और रात चौगुनी तरक्की अता करें। यहां पर बसने वाले तमाम खानदानों को ईमान की मजबूती और ईमान में तकवीत अता करें ताकि ये खुदा में बढ़ते और जिंदगी गुजारते रहें। अजीज़ वो दुआ करें। ऐ खुदा हमारी दुआ सुन। ऐ खुदा हमारी पना ताकत और तमाम शक्ति के सचमे तेरी कृपा से दुआएं बड़ी इज्जत और इस्तकबाल के साथ मांगते हैं। सुन कबूल कर बख्शे उनका सब हम तक पहुँचे में से खुदा के वसीले से। Yeah.
بات کو زندگی مقبول ہو ان پر اپنے کرم کی نظر اتاریں اور وقت سے ہم اس مقدس کی نقش قدم پر چلتے ہوئے تیری تلاش میں رہنے اس خدا کے وسیلے سے آمین خدا آپ کے ساتھ ہو آپ کے ساتھ بھی ہو ہم خدا کی طرف دھیان لگائیں ہم دھیان لگاتے ہیں خدا اپنے خدا کا شکر ادا کریں یہ واجب اور درست ہے یہ واقعی واجب ہے ہم سے کہ ہم ہر وقت اور ہر جگہ تیرا شکر ادا کریں لازم تھا کہ ہم مقدسوں کی عزت کریں جنہوں نے آسمان کی بادشاہی کی خاطر اپنے آپ کو اسی خدا کے لیے وقف کیا انہیں میں ہم تیری اس حرام کو پروردگار کی تعظیم کرتے ہیں جو انسانی ذات کو ابتدائی پاکیزگی کی طرف واپس لاتی ہے آئندہ جہان کی نعمتوں کی قدر کرنے کے قابل بناتی ہے اس سے تمام پرستر مقدس کے تھا لگاتار کہتے ہوئے تیری کام کو سرا کرتے ہیں قدوس قدوس خدا مند لشکر کے خدا آسمان اور زمین تیرے جلال سے معمور ہے آدمی بالا پر خوش آنا مبارک ہے وہ جو خدا کے نام سے آتا ہے آدمی بالا پر خوش آنا مہربان باپ تو باپ کو قدوس سے جو پاک اور ہر باپ کی لپی سے آتی ہے ہمارے اور اپنی کلیسا کی دعائیں قبول کر پاک کو بھیج تاکہ یہ نذرانے پاک اور متبر ہوں اور ہمارے خدا اور یسوع مسیح کا بدن اور خون اس قرآن کے لیے تیار ہو کر اپنے آپ کے کال کے موقع پر روک لیے اس نے شکر کیا اب یہ کہہ کر اپنے شاگردوں کو دیں کہ تم سب اس میں سے لو آپ کھاؤ جو میرا بدن ہے جو تمہارے لیے دیا جائے گا اسی طرح اس کے کھانے کے بعد میں کپیا رکھ لیا اس نے دوبارہ شکر کیا اور یہ کہ کپیا اپنے شاگردوں کو دیا کہ تم سب اس میں سے لو پاتے نئے رکھ دیا ہے کپیا کہ تمہارے مجھے بہت سے لوگ گناہوں کے باپ کے باہر جائے گا یاد نہیں ہمارے ایمان کا بھی اے خداوند ہم تیری موت کا اعلان کرتے ہیں ہم تیری قیامت کا اقرار کرتے ہیں کہ جب تک تو نہ آئے پس باپ ہم تیرے بیٹے کی مرتے ہیں اور جو یاد کرتے ہیں ہم زندگی کی روٹی نجات کی پیارا تیرا پیش کرتے ہیں ہم تیرے شکر ادا کرتے ہیں کہ تم نے ہمیں سلائی سمجھا کر تیرے سامنے حاضر ہو تیری عبادت کریں ہم آج کے ساتھ سجا کرتے ہیں بخش کم مسیح کا بدن اور خون لے کر روح القدس کی تاثیر سے آپ اس میں ایک بنے اے خدا اپنی کلیسا کو یاد کر ساتھ ہمارے روحانی باپ کو پراپت دے ہمارے بشپ سیباسٹین اور اپنے سب ساتھیوں کو یاد کر تیری کلیسا تمام دنیا میں پھیلی ہوئی ہے اس قابل محبت عطا فرما ہمارے بھائی اور بہنوں کو بنا سکتا جو امید رکھتے ہوئے سو گئے نج تمام حکموں کو یاد کر ان کا پھر آؤ قبول فرما
हम तो समझ नहीं सकते हैं चप्पल क्या है ऐसे पिता को बाल दिमाग को बाल बनी हो उसका नहाय पात्र भूसा ये बाल पशु और उन सब का सुख साफ जो जवान के मन से पूरे करते हैं हमेशा जिंदगी में शरण को और तेरे बेटे ये समस्या का नसी रहती तेरी हम तो सना कर सके उसी के जरिए उसी के साथ उसे तुझका हम तृप्त तपा रूह कुदस की मदान कामल इज्जत और दास हमेशा है हमेशा से हमेशा तक हम अपने निजात देने वाले सदा जुबान पर काबिल ईमान और भरोसे के साथ वही दुआ करें जो खुदा यीशु ने हमें सिखाई है हमारे बाप तू जो आसमान पर है तेरा नाम पाक माना जाए तेरी बादशाही आए तेरी मर्जी जैसे आसमान पर पूरी होती है जमीन पर भी हो हमारे रोज की रोटी आज हमें दे और जिस तरह हम अपने कर्जदारों को बख्शते हैं तू भी हमारे कर्ज में बख्श हमें आजमाइश में न पड़ने दे बल्कि बुराई से बचा आमीन खुदावंद तो सम्मिलन करते हमें सब अधिक से बचा इन दिनों में सलामती पाओ ताकि हम तेरी शक्ति की तौफीक से अपनी मुबारक उम्मीद को पूरे होने और मसीह के आने का इंतजार करते हैं हर वक्त गुनाहों से आजाद क्योंकि बादशाह कुदरत और जलाल हमेशा तेरा है तुझ जहान के गुनाहों को उठा ले जाता है हम पर रहम कर ऐ खुदा के बदले तुझ जहान के गुनाहों को उठा ले जाता है हम पर रहम कर ऐ खुदा के बदले तुझ जहान के गुनाहों को उठा ले जाता है हमें सलामती अनायत कर तो बड़े की पाप ज्यादा नहीं हो पाएंगे मैं